हेलो गाइस, दिस इज रवि बाइकर एंड वेलकम टू माय चैनल। तो मैं अभी आप लोगों के सामने एक अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ जो कि अमेज़न की तरफ से आया हुआ है। ये देख सकते हैं आप लोग, अमेज़न प्राइम से मंगाया हुआ बॉक्स। इसको हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो ये मेरा नाइफ, देख सकते हैं आप लोग, Sjcam लेजेंड है। इसके बारे में भी साइड में रखते हैं और क्या क्या है उससे देखते हैं। ये एक गोरिल्ला ट्राइपॉड, और देखते हैं क्या है। और ये हेलमेट माउंट है। अभी आप लोगों को एक एक करके दिखाते हैं। कुछ नहीं है, इसका काम खत्म। इसको देखते हैं। तो देख सकते हैं Sjcam है, Sjcam 6 लेजेंड, जिसमें 30 मीटर तक वाटर रेजिस्टेंस है। केस के साथ, केस अंदर है। डुअल स्क्रीन है, फ्रंट और बैक में। जायरो स्टेबलाइजेशन है और 4K है 24 FPS में। अब इसको आप लोग इस साइड देख सकते हैं। इसका स्पेसिफिकेशन दिया हुआ है जो कि है इमेज सेंसर है 16 मेगापिक्सल का, पैनासोनिक का सेंसर लगा हुआ है। लेंस है 166 डिग्री वाइड एंगल लेंस है और रिजोल्यूशन दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं। फॉर्मेट है JPG में। बैटरी है 1000 mAh है। 1000 mAh हो तो आप लोगों को बाद में बताएंगे कि कितना बैकअप चलता है इसका। SD कार्ड सपोर्टेबल है, सेलेक्टेड वाले ही सपोर्ट कर सकता है SD कार्ड। और इसमें देख सकते हैं सेम चीज़ नीचे है, दूसरे लैंग्वेज में लिखा हुआ है। और इसे अभी हम ओपन करने जा रहे हैं। देख सकते हैं बॉक्स तो काफ़ी अच्छा है। और ये इसमें बहुत सारे सामान हैं, एक एक करके आप लोगों को दिखाता हूँ अभी। तो आप लोग देख सकते हैं जैसे कि ये कैमरा है, ये माउंट है, ये भी माउंट है, कर्व माउंट है। और ये भी कर्व माउंट है। 4 कर्व माउंट, 2 कर्व माउंट है और एक फ्लैट माउंट है। और ये स्टिकर, ये टच स्क्रीन के लिए है, वाटरप्रूफ है ये भी, जो कि इसके साथ होगा। और ये माउंट है, ये भी कैमरा माउंट है। ये बाइसिकल माउंट है। और देख सकते हैं इधर भी एक माउंट है। कैमरा कैप एक दिया हुआ है और एक रोटेशन वाला माउंट है। और USB केबल एक, ये बहुत ही खूबसूरत सा दिया हुआ है साफ़ करने के लिए। और इसका ये एक Sjcam का स्टिकर है जो कि इसको कहीं चिपकाएंगे। और यूज़र गाइड जो कि इसका कुछ काम नहीं है। और देख सकते हैं आप लोग, ये गोरिल्ला ट्राइपॉड, देख सकते हैं गोरिल्ला ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा है। और ये मोबाइल के लिए, ये हेलमेट माउंट जो कि
हेलमेट में माउंट करने के लिए देख सकते हैं, इसे इस तरह से हेलमेट में लगा के लॉक करने के लिए है। इसका भी ज़्यादा प्राइस नहीं है। Sjcam के लिए एक मेमोरी कार्ड किसी के साथ ऑर्डर मारे थे, वो मेमोरी कार्ड देख सकते हैं आपको आ गया। मेमोरी कार्ड एक ही ऑर्डर में सीधे आसमान से SD कार्ड 32 GB का है। इसे लगा के देखेंगे काम करता है या नहीं करता है। और एक चीज़ ऑर्डर दिए हुए हैं, वो है आप लोगों को माइक। इसमें माइक सपोर्ट है, देख सकते हैं आप लोग। माइक देख सकते हैं 1699 रुपीज़ का ये पड़ा। Sjcam का ही माइक है। और अभी तो फ़िलहाल मैं बोया का माइक यूज़ कर रहा हूँ। देख सकते हैं ये माइक बहुत ही अच्छा है, एकदम वायरिंग बहुत अच्छा है, ये बहुत अच्छा है, कुशिंग बहुत अच्छा दिया हुआ है इसका। अब ये मैं डाल के इसका रिव्यू दूंगा, उस समय आप लोगों को बताऊंगा कि माइक काम कैसा करता है। अभी तो फ़िलहाल आते हैं कैमरा के ऊपर, इसको देखते हैं खोल के। इसका बैटरी इधर से निकलता है, 1000 mAh का बैटरी है। और मेमोरी कार्ड किधर डालने का है, मेमोरी कार्ड इधर है, ये इधर USB चार्ज पोर्ट है। देख सकते हैं आप लोग रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा हो रहा है, देख सकते हैं किस तरह से रिकॉर्ड होता है। तो हेलो दोस्तों, वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो सो सब्सक्राइब माई चैनल फॉर नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो, सो प्लीज़ सब्सक्राइब।